ऐसे आप आई होप आप अच्छे हो गए। तो मुझे समझ नहीं आ रहा था किस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं या ब्लॉग बनाऊं, और तभी एक कॉल आता है मुझे कि सर मेरे एक सब्सक्राइबर का कॉल आता है और वो कहते हैं कि सर मैंने ट्रक खरीदा है और आकर आप देख लो। तभी मेरे दिमाग में एक आइडिया है कि चलो वीडियो भी बना लूँगा और एक रिव्यू भी दे दूंगा, गाड़ी भी देख लूँगा कि मेरे सब्सक्राइबर ने कैसा गाड़ी को ख़रीदा है। तो चलते हैं। और ये गाड़ी का नाम उन्होंने बताया था भारत बेंज 1214R का। तो चलो देखते हैं। तो दोस्तों ये है भारत बेंज का MD 1214 भारत बेंज का ट्रक, और ये दिखने में कुछ इस तरह है। और इसका जो बॉडी की बात की जाए तो ये है दोस्तों, इसकी बॉडी ऑप्शन की बात की जाए तो ये है डेक बॉडी, और चेसिस की बात की जाए तो ये है लीडर टाइप का बॉडी, केबिन टाइप जो है डे केबिन है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और इसके अलावा जो गाड़ी है ये 19 फीट का गाड़ी है, और इसका एक्सेल टाइप है, हाइड्रोलिक गियर, और इसका जो लीडिंग गियर है वो है M130 एंड 6 फीट का R मैकेनिकल गियर इलेक्ट्रिक है 12 वोल्ट का यहाँ पे। और इसके अलावा बात की जाए यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे बात की जाए इंजन की, तो यहाँ पे इंजन है 4D341 इमेशन BS4 है। आप जानते हैं इंजन सिलेंडर है 4, एंड डिस्प्लेसमेंट की बात की जाए तो 3907, मैक्स पावर 140 bhp है, और इसका मैक्स टॉर्क है 420 M। ट्रांसमिशन की बात की जाए तो ये मैनुअल है, और इसका यहाँ पे आप 2 बैटरी है, यहाँ पे 2 बैटरी लगा हुआ है एमरॉन कंपनी का, यहाँ 2 सिलेंडर है। और क्लच की बात की जाए यहाँ पे सिंगल ड्राइव प्लेट है, हाइड्रोलिक कंट्रोल है, क्लच बूस्टर है, 36 mm, गियर बॉक्स 6 है यहाँ पे। और इसकी जो तो अब मिलाने का टाइम आ गया है इनके ड्राइवर का जो कंट्रोल करेंगे इस गाड़ी को। तो इनसे पूछते हैं कि ये भारत बेंज का 1214 मॉडल R आपने क्यों चूज़ किया, ये जानते हैं। 2 साल से हम ये गाड़ी चला रहे हैं। मैंने इससे पहले दूसरा गाड़ी चलाया, उसका माइलेज अच्छा लगा, गाड़ी का टर्न अच्छा है, माइलेज अच्छा है, इसके वजह से हम चूज किए हैं गाड़ी। इसकी वजह से ना सब मिला जुला कर ये परफेक्ट है आपको लग रहा है। दोस्तों मैंने एक वीडियो बताया था टॉप 4 ट्रक्स अंडर 20 लाख के बताया था, उसमें से ये वीडियो इनके जो ऑनर मालिक है ना तो भैया वो काफ़ी उनसे बात हुआ मेरे, निकले उनको कुछ काम था, तो मैंने बताया था कि पहले टाटा फिर लीलैंड फिर भारत बेंज का ट्रक, तो उन्होंने भारत बेंज को चूज़ किया था, और ये 6 चक्का उन्होंने निकाला है, काफ़ी बेहतरीन है और ये अच्छा परफॉर्मेंस करती है ना। हाँ। और कुछ क्या खास है इसमें? कुछ खास और कोई खास ऐसा कुछ नहीं है, जैसे माने टाटा और आइसर से थोड़ा बेटर है। टाटा आइसर से बेटर है। हाँ, माने इसको एक बार में 500-600 किलोमीटर चलाने से कोई थकावट महसूस नहीं होता है। मतलब सब मिलाकर ठीक है। दोस्तों अब हम चलते हैं नीचे, अंदर में इसके गाड़ी में क्या है फीचर्स के बारे में जानते हैं। तो अंदर में हम चलते हैं और देखते हैं अंदर में क्या फीचर्स है इस गाड़ी का। तो अब मैं अंदर में आ गया हूँ, और जो फीचर्स है यहाँ पे आप देख सकते हो। जैसे ये अब मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे क्या क्या चीज़ है दिख रहा है। ये रेड ब्लू का है, ठीक है। और ये जो फुल डीजल का है, ये डीजल का लाइन है। तो अभी इसमें डीजल कम है, इसके वजह से देखिए यहाँ पे डीजल का पीला सिग्नल दिखा रहा है। हाँ। और जैसे यहाँ देखिए इतना किलोमीटर चला हमारा गाड़ी टाउन में, तो 7.4 का माइलेज दिखाया। हाँ, और टेम्परेचर का इधर ये टेम्परेचर दिखाएगा, टेम्परेचर वहाँ पे दिखाएगा ना। हाँ। और इसमें क्या दिखा रहा है? इंजन का बाकी दिखा रहा है देखिए। और ये जो दिखाएगा, और इसमें और क्या फैसिलिटी है, जैसे टिप किलोमीटर, जैसे आप जैसे चला रहे हैं, जीरो कर दिए तो जीरो करने के बाद माने हावर्स दिखा रहा है जी कितना घंटा गाड़ी चला हुआ है। और उसके बाद ये दिखाएगा जी हाँ इतना में माने टिप किलोमीटर जीरो कर दीजिएगा तो आपका कितना का माइलेज दे रहा है, कैसे क्या दे रहा है वो सब बता देगा यहाँ पे। हाँ, जैसे 500 के कितना तेल लगेगा वो भी बता देगा जी इतना तेल में इतना दूर चल सकता है आपका गाड़ी, सब चीज बता देगा ना। हाँ, सब कुछ बता देगा। और ये घाटी के लिए हो गया। स्टीयरिंग की बात यहाँ पे दिया गया है, एडजस्टिंग है, यहाँ एडजस्टिंग दिया गया है। जैसे इसको ऐसे उठा के जितना में आपको स्टीयरिंग ऊपर नीचे करके जितना में आपको सेट करना है वो कर सकते हैं। यहाँ पे एडजस्टेबल है, जैसा चाहे एडजस्टेबल है, और जैसा चाहे वैसे कर सकते हैं ड्राइवर के हिसाब से। जैसे ऐसे सेट कर देंगे, ऐसे करके ऐसे करके ऊपर नीचे जिधर करना है, जैसे आगे पीछे ऊपर नीचे ऐसे करके
एडजस्ट कर सकते हैं। अच्छा, जैसे तैसे सब कर सकते हाँ, जैसा आपका चलाने में अच्छा लगे हाँ, उससे जिस तरह सुविधा हो उस तरह कर सकते आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। हाँ। और इसके अलावा यहाँ पे ये तो रह गया पावर स्टीयरिंग, ये पावर स्टीयरिंग है। हाँ, अब यहाँ पे क्लच की बात की जाए क्लच है। तो क्लच है ये वाला, और ये सिक्स गियर का है, और पीछे जाएगा तो एक साथ जाएगा। हाँ। यहाँ पे 1 2 3 4 5 6, तो ये 6 गियर का है पीछे। और ये है हैंड ब्रेक है, ये हैंड ब्रेक है। और इसमें ये सब पानी और ये सब पानी बोतल रखने के लिए जगह है, और स्पेस यही सब है। और कुछ खास यहाँ पे और एक टूल बक्सा सा भी है। यहाँ पे टूल बक्सा है, जैसे टूल बक्सा दिया रिंग चुंच रखने के लिए, रिंच वंच रखने के लिए यहाँ पे टूल बक्सा दिया गया है। और ये चार्जर दिया है। और ये चार्जर है यहाँ पे चार्जर है 24 वोल्ट का। और यहाँ पे एक बॉक्स भी दिया गया है कुछ सामान वामान रखने के लिए आपका। यहाँ फास्टेड बॉक्स भी दिया गया है यहाँ पे। और ये आपका जो मैनुअली है यहाँ पे भारत बेंज का वो दिया गया है। सो यहाँ पे लाइट है, एडजस्ट कर LED लाइट है, ये नॉर्मल लाइट नहीं है और LED है। इसके अलावा और यहाँ ये सब कागज़ पत्तर रखने के लिए है और वगैरह यही सब चीज़ है, आप देख सकते हो। अब हम इसके पीछे की बात करते हैं। अब नीचे जाते हैं, नीचे देखते हैं बॉडी साइड का क्या इसका मीटर है। और यहाँ पे एक चीज़ और दिखा दूँ, यहाँ पे जो दरवाज़ा है काफ़ी स्मूथ है। ये देखिए आराम से ऐसे बंद करने से, यहाँ पे कोई ऑटोमेटिक सिस्टम नहीं, यहाँ पे हाथ से ही आपको घुमाना पड़ेगा यहाँ पे। और यहाँ से खुलेगा गेट, ये खुल गया। अब हम इसके परफॉर्मेंस की बात करते हैं पीछे जाकर। यहाँ पे देखिए AC का सिस्टम दिया गया है, यहाँ पे चाहे तो ड्राइवर AC लगा सकता है। और इसके बाद यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है जिसको अभी बाद में ये लोग पूरा करेंगे। नॉन AC भी आता है, सब चीज़ आता है, लेकिन ये नॉन लिए। लेकिन बाद में आप इससे यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं, आपके ऊपर है, आपके बजट के ऊपर है। और यहाँ पे जो सीट है, यहाँ कौन सा सीट है, लेदर। तो इसको मैं स्टार्ट करके भी देख लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ। ये हो गया स्टार्ट। और यहाँ पे आप देख सकते हो, या क्लच हल्का सा जैसे देता हूँ, आवाज़ इसी से होगा। आवाज़ आप सुन सकते हो, हल्का शायद सुनने में आ जाए। तो ये काफ़ी स्मूथ स्टार्ट भी हो जाता है, स्टेबल है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे लाइट्स ऑप्शन सब दिया गया है, ऑफ का, ऑन का। और यहाँ पे जो है ये वाइपर का दिया गया है, घाटी सिग्नल के लिए। ये ऑन हो गया, ये ऑफ हो गया, ये सिस्टम यहाँ पे दिया गया। गाड़ी अभी स्टार्ट है और स्मूथ है काफ़ी। तो चलते हैं नेक्स्ट पार्ट को दिखने। मिलाकर देखा जाए तो ये अच्छा, अंदर का तो सिस्टम अच्छा है। यहाँ पे ये भी आपको शो मिलेगा कि नेविगेशन मिलता है, और भी ऑटोमेटिक सिस्टम्स, बहुत सारे मैनुअल्स जो भारत बेंज ने इसको बनाया है, कंट्रोल किया है। और आगे जानते हैं यहाँ पे और कुछ आप बताओगे। यहाँ पे ये सब चीज़, ये सब फिल्टर हो गया, ये एयर फिल्टर हो गया यहाँ पे। और ये यहाँ पे जो रेड ब्लू यहाँ पे, यानी कि जो है डीजल नहीं होगा ना यहाँ पे, ये रेड ब्लू है। और ये नो डीजल यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो यहाँ पे, नो डीजल ओनली, एड ब्लू ओनली। ये 200 लीटर का टैंक है, लग रहा है मुझे, ये 200 लीटर का टैंक है। और इसमें जो है बैटरी भी आपको दिखाते हैं, थोड़ा सा उधर जाके इसके पार्ट्स आपको दिखा दे आगे धीरे धीरे। और टायर की बात की जाए यहाँ पे, तो ये टायर जो है 16 आगे भी है, 16 पीछे भी है, यानी कि दोनों बराबर है, कोई लफड़ा नहीं है। और ट्यूबलेस तो नहीं है, ये टायर ट्यूब है। इसके अलावा एक यहाँ पे मिल जाता है आपको, अंदर में भी एक टायर मिल जाएगा आपको एडजस्ट करने के लिए। यहाँ पे LED है, लाइट है, यहाँ पे LED लाइट दिया गया, क्योंकि अगर हम दूर भी चले जाते हैं तो यहाँ इसका फोकस हमें दिखेगा, किसी भी गाड़ी को पीछे दिखेगा। और यहाँ पे इसका जो मैक्सिमम पेलोड है उसका 16 होगा ना, 13, इसका मैक्सिमम 13 है। और इसका जो 8 टन पेलोड है पूरा, 8 टन तक। और इसके बाद यहाँ भी एक LED लाइट दिया हुआ है। अब इसके अलावा आप देख सकते हो यहाँ पे 2 बैटरी आपको मिलेगा यहाँ पे। ये एयर टैंकर है, ये वाला आप देख सकते हो। और यहाँ पे 2 बैटरी दिया हुआ है,
जो कि काफ़ी अच्छा है, परफॉर्मेंस देगा। तो सब मिला जुला कर देखा जाए तो ये गाड़ी अच्छी लगी, ये पूरा बॉडी सहित लिए। और हम इसके अब प्राइस के बारे में जानते हैं, इसका प्राइस क्या पड़ा? प्राइस पड़ा है 17,51,000। 17,51,000 लगा पूरा। ये 6 चक्का गाड़ी है और भारत बेंज का 1214R को लेने के लिए पूरा शोरूम प्राइस है पूरा, जो शोरूम प्राइस होता है। और इसमें जो है अगर सिर्फ चेसिस लीजिएगा तो दाम पड़ जाएगा, अगर ये बॉडी नहीं बनाइएगा तो इसका दाम कम हो जाएगा। हाँ, कम हो जाएगा इसका दाम। तो अच्छा गाड़ी है काफ़ी, तो आप चाहो तो इससे ले सकते हो। क्या इसका परफॉर्मेंस की बात की जाए तो काफ़ी अच्छा है इसका परफॉर्मेंस। तो दोस्तों यही चीज़ है, और आपको कुछ भी जो जानना होगा मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप इसे जान सकते हो। आप देखो लुक या क्या फिनिश लुक है यहाँ पे।